अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल भोपाल बकरेबाज। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए ये कोटा अंडुल गोट लाया हूँ। माशाल्लाह ये फोर सेल है, बहुत प्यारी क्वालिटी के अंदर है। ब्लैक एंड वाइट इसका कलर है, गुलाबी है, ये बहुत प्यारी क्वालिटी के अंदर है। मैं आपको इसकी डिटेल बता देता हूँ। 38-39 के आसपास इसकी हाइट है, छठा दांत इसने लगा लिया है, 80 kg इसका वेट है। तो जो भाई भी इंटरेस्टेड हो तो मैंने नंबर दिया है मोइन उद्दीन भाई का, इनको आप कॉल करें। अस्सलाम वालेकुम, एंजॉय द वीडियो।